खर्राटा खत्म करने के लिए सबसे बढ़िया तरीका है दाहिने हाथ की उंगली को नाक पे लेना है। उसके बाद इसको जो है ना, ये वाली उंगली इसको 3 मिनट तक ऐसे से दबाना है, आगे पीछे दबाना है। दबाते रहिए, हल्का हल्का दबाते रहिए, दर्द होगा, आगे पीछे करते रहिए। 3 मिनट के बाद 2 बार सुबह शाम दबाना है। और एक चीज़ है कि घी ले करके नाक में डालना है, एक एक नाक में डालिए, इससे क्या है। और तीसरा तरीका है 1 मिनट तक ये हथेली की ये वाली जगह, हथेली की इस वाली जगह रगड़ना है 1 मिनट तक। फिर इस वाले को 1 मिनट तक रगड़ना है, लगातार 1 महीने तक कीजिए, आपको खर्राटा खत्म हो जाएगा। मन